Hello and welcome. When thinking about Hindustani music, we tend to think in terms of standardization. So we assume that there is a set of rags that musicians sing and that these rags are well defined and standardized and that they have a fixed set of rules that musicians simply follow. But we have to remember that great musicians are artists who, instead of always conforming to the rules of the rag, challenge them. Play with them, bring their own flavor to them. In the hands of various great musicians of diverse temperaments and training, the same rag takes on different forms and it becomes many rags. And these various forms of the same rag come to us through the various bandishes each rag contains. The great Pandit Kumar Gandharva used to call these bandishes profiles of a rag. So let's listen now as Kumarji's disciple, Pandit Satyashil Deshpande, demonstrates a number of bandishes in a single rag, in Rag Kamod, to see how the rag morphs and twists and evolves through each of these bandishes, leaving the world of rag sangeet that much richer for it. So here is Pandit Satyashil Deshpande talking about the plurality of a rag. The plural existence of raga is a very singular thing. Pertaining to North Indian classical vocal music, because there is maximum human element and each human being has his or her feelings to handle the basic raga structure. And again, this has been practiced in more than 2/3 parts of the country. And before the era of globalization and means of communication were developed, the individual entities of even regions, the socio-cultural pockets, used to affect the mentality and attitude towards life of the local residents. Until a few years back, I used to eat jiresal chawal in Belgaum or Kali Mooch in Madhya Pradesh. Now you don't get it. You only get basmati. You don't get local flavors. Hapus or pairi. Raivad ambe jaisa tesa ta maza kela. To mizaj alag hote hain aur saundarya bodh bhi alag hota hai. Abhi dekhiye kamod mein batata hu main. Kamod ka udaharan leta hu. Koi bhi rag ka le sakta hu aise. Abhi mujhe aap bataiye to. देखिए पंजाब में मुझको सलामत खां मेरे पास 1.5 महीना रहे, उन्होंने तो मैं क्या करता था, मैं जो बंदिशों का नोटेशन है उसका नोटेशन करता था और जिसका नोटेशन है पर गाया हुआ नहीं उसको गा के देखता था, या जिस किसी को मालूम है वो पूछता था कि ये बंदिश आपने गाई है क्या। तो वो सलामत खां साहब देख रहे थे, बोलते तुम जवान हो, खूबसूरत हो और अच्छा सुर में, तानपुरा तो माशाल्लाह क्या मिलाते हो, ये सब क्या कर रहे हो। हमारे पंजाब में कहावत है, गाना पंजाब में जवान था, ग्वालियर में बूढ़ा हो गया, महाराष्ट्र में हड्डी पसली रह गई। तो उनको क्या कहना था कि अनाप शनाप गलेबाजी, राग की सूक्ष्मता का विचार न करते हुए ये जवान होने का सबूत है। और उसका मजा है, जब आप जवानी का सलामत का सुनो तो मजा है। जैसे रागा विचार परिपक्व हो जाता है तो उसको वो बुढ़ापा कहते हैं। और उसकी चिकित्सा करना, क्योंकि महाराष्ट्र में वो परंपरा है, तो उसकी हड्डी पसली निकालना, बाल की खाल निकालना बोलते हैं ना। तो कुमार जी ने मुझे कहा कि ऐसा वो उधर की एटीट्यूड होती थी, सब लोग तैयारी के पीछे, और फिर तान, केवल तान करने से आवाज में वो बात नहीं रहती। जैसे पृथ्वीराज कपूर जी का आवाज, जैसे नोट फाड़ते थे ना पुराने 100 रुपए की, ऐसे आवाज आती थी उनकी, एम्पलीफाइड आवाज। तो ऐसे फिर आवाज पंजाब की, उनका नाम भी था दरदुर कंठी। तो आजकल यूट्यूब पर मेरा वो सलामत का एक लंबी मेरी बातचीत हो गई है, उसमें वो दरदुर कंठी की बात करते हैं। तो राग की सूक्ष्मता का वहां पर विचार नहीं था। अब मैं बोलूं ये बात तो ये मेरी सुनी हुई बात है, मैं तभी वहां पर प्रेजेंट नहीं था। तो इसका कोई प्रतिपक्ष करे तो आई लव टू बी एट रिसीविंग एंड अंडरस्टैंड। पर बड़े गुलाम अली खान साहब के राग रूप देवधर जी ने सुधारे, उसका एक पूरा किस्सा है।
खान साहब उनके शागिर्द बन गए, क्योंकि एक उनके महफिल में गए देवधर जी और वो कहीं दादी नहीं दे रहे थे, ये तीन सप्तक जाके आए, ये किया वो किया, वो थे खान साहब आपका इतना लाजवाब वॉइस कल्चर है, सब कुछ है, पर राग का रूप तो खान साहब गुस्सा नहीं हुआ क्या? बोले मैं 6 महीने आपके पास हर वीकेंड को नहीं, प्रोग्राम होते हैं बीच में आऊँगा और मैं आपको एक एक राग सुनाता हूँ और आप उसकी खामी आप निकालो। तो देवधर साहब उनके पास एक दीवान था और नीचे चटाई पर खान साहब बैठे थे और ऊपर देवधर जी, और ऐसे 6 महीने के 1.5 साल हो गए। तो देवधर जी ने कहा तुमको जितनी आवश्यक थी उतनी विद्या तुमने पा ली है, पर मैं तुम जो कर्ण लगाते और जिस आवाज़ का जो तुम्हारा लगा है मुझे इतना प्रिय है कि अब वो आप मुझे सिखाओ। तो देवधर साहब चटाई पर और खान साहब दीवान पर आ गए। मतलब कैसे लोग थे पुराने ज़माने में, क्योंकि परीक्षार्थी नहीं थे ना ये सब स्टूडेंट्स, हाँ कैसी बात है। इसलिए देवधर जी का लगाव देखो बड़े गुलाम अली का है, उनके रिकॉर्डिंग सुनो तो वो पिच उन्होंने कर लिया, मतलब उसमें वो विष्णु दिगंबरियन कैरेक्टर नहीं है उनके आवाज़ में। तो राग रूप को डर डर के बनाई हुई बंदिश कैसी होती है देखिए। इससे ज्यादा लिमिटेड कुछ हो ही नहीं सकता। छांड दे मोरा आजरा घर जाने दे मैं को देखत सब लोग वाजांड दे। ज्यादा बात नहीं करता हूं। अच्छा उसके बाद में सब अलापतान लगाओ ये सब बढ़िया है। हाँ तो अभी ये एक उनका मिजाज उस वक्त का है खान साहब का, वहाँ का कल्चर है कि बंदिश को पासपोर्ट तरीके से हम कामों में एंट्री करने के लिए उपयोग करेंगे, बाद में हम हमारी गायकी गाएंगे और हमारी आवाज़ के लगाव से छा जाएंगे। वैसे वो छा जाते ही थे। अब देखिए री माई जान दूंगे ये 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 रे माई जान ये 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 रे माई दूंगी ये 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 रे माई दूंगी ये रे माई जाने। कितना खेल हो रहा है। ये रे माई जाने ना दूंगी ये रे माई जाने ना। अब वो जो नायिका है वो अपने सहेली से कह रही है कि मैं क्या करूंगी, रिमाई जाने न दूंगी अपने बालों को। अपने बालों को रिमाई जाने ना दूंगी, ये उसका पूर्ण वाक्य है। जैसे शेक्सपियर का वाक्य जोड़ना पड़ता है ना, अपने बालों को रिमाई जाने ना दूंगी, ये उसको कहना है। वो कहती रिमाई जाने न दूंगी ये रिमाई जाने न दूंगी रिमाई जाने न दूंगी अपने बालम को नैनन में धर राखू राखू पलकन मुंद मुंद रिमाई जाने रवि मूंद मूंद। ये भातखंड ने लिखा हुआ है मूंद और रिमाई। हमारे महाराष्ट्र में क्या कहते हैं, अपने बालम को धर राखू पलकन मूंद मूंद कारे। पलके जो है पापणे मराठीत म्हणतात पलके, वो कारी है काजळ घातलेले त्याच्यात त्याची मूर्ती धरून ठेवेन मी। तर आता हे तर ते आपल्याकडे कसं होतं, कारे जाने न दूंगी कारे कारे क्या, अरे वो पलकन कारे उधर है वो ये काले
तुमको जाने नहीं दूंगी, ऐसा दर्द हो तो। तो देखो ये संवेदना से गाना ये भी एक प्रोफाइल है। रिमाई जाने दूंगी ये रिमाई जाने ना दूंगी अपने बालन को ये रिमाई अपने बालन को नैन नैन धर राखूं पर अरे दूसरा पद बूंद बूंद रिमाई जाने दूंगे ये भी एक तरीका है चमक भी जारी मैं आभर से चमक भी जारी मैं आभर से ये छांड दे में इसके लिए गुंजाइश कहाँ है। चमक भी जारिया मैं आवर से सदा रंगीले मोहम्मद बरसे में हाँ बूंद बूंद चमक भी जारी मैं आवर से सदा रंगीले मोहम्मद साबर से में बूंद बूंद करे दूंगे। अब ये सब कामों के लिए ये किसी की सोच है, इसके लिए बंदिश का जतन होना चाहिए। अब देखिए आतमन भा ये जो गंधार लगता है ना, इससे आवृत्ति के लिए इतनी जगह बनती है। अभी क्या होता है यहाँ पर, ये तिरोभाव है। अब इसको मैंने आगे लेकर एक बंदिश बनाई, तिन कृदिन तिन ना दिन, ये रे प धग होता, तिन कृदिन तिन ना रे प धग गम धब ब गम ब गम सारे रे प ध ग प ग म सा रे प ध ग गम धब ब गम ब गम रे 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 प ध ग रे प ध ग
pa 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 ra ga ga ma ba ga ma re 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 pa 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 da ga ma ba ga ma sa re pa da ga ga ma da ba ba ga ma ba ga ma re re pa da ga sang gata ki gatani ki sang gata ki gatani ki ni ko pramad sang gata ki gatani ki sang kaun si sangat re pad gaya sangat kyunki sangat ki gatani ki ऐसा भी अर्थ निकलता है ना संगत की गत रे संगत की गतनी को प्रमाद का मोद का या मोद रे पद ग अगर ये गुना भी है ना तो खूबसूरत गुना है। अब देखो इतनी बंदिशें हो गई कामोद कामोद और कामोद कामोद है मतलब कामोद क्या इतना कमजोरों की तरह धगे लगाने से वो भ्रष्ट हो जाएगा है? आप मुझे भ्रष्ट करके देखो मैं इतना आसान नहीं है मुझे है ना क्योंकि मेरी एक सॉलिड कैरेक्टर है सॉलिड सौंदर्य विचार है तो रेपर अभी देखो इतनी बंदिशें हो गई फिर भी लागी रे ये किसी बंदिश में नहीं है लागी रे ये लागी रे ये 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 लागी रे ये लागी रे ये कुठे आहे का ये लागी रे मोरी नहीं लगन लागे रे मोरी नहीं लगन ये लागी रे मोरी नहीं लगना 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 लागी रे ममद जाबियारे सुमिरन करत रहत निसदिन घारी पल जिन मोरी नहीं लगन लागी रे मोरी नहीं लगन लागी रे ये दुमज ममद जाबियारे सुमिरन करत रहत निसदिन गारी पल चिन मोरी नहीं लगन लागी रे मोरी नहीं लगन लागी रे घारी पल चिन मोरी नहीं लगना लागी रे मोरी नहीं लगना लागी आता ते लागे रे मोरी नहीं लगना तुमसे मम्मद साबिया याच्यामध्ये एक काय आहे की नई सहेली और नई लगन नहीं है उसी से नई लगन लगी है एक इसकी ब्यूटी है क्या बात लागे रे मोरी नहीं लगन तुम्ही से मम्मद साबिया सो द प्लुरालिटी इज इट कैन बी एज वेल लेबल्ड एज प्रोफाइल्स प्रोफाइल्स सो आइडियली दिस इज अ बेटर अप्रोच टू हैव डिफरेंट एंटिटीज इन युअर स्टोर हाउस एज डिफरेंट प्रोफाइल्स एंड present them separately
than singing a bada khyal and putting each profile in one basket. जैसे क्या होता है कि ये ख्याल जिंदगी भर लोग गाते हैं, फिर इसमें अपने को कुछ नया सोचा वो भी इसमें ही डालते हैं, किसी और का कुछ यमन अच्छा लगा तो वो भी उसमें ही डालते हैं, तो उसका होमोजेनियस स्ट्रक्चर नहीं बनता है, ऐसे मुझे लगता है। अच्छा सुर में ताल में गाए, अच्छा आवर्तन बांधे तो फिर वो अच्छी ही बात है, पर भाई जंबल, अभी कल्याण में इतनी बंदिश है। जैसे आप हमेशा जो कहते हैं कि एक राग में अनेक बंदिशें होती हैं, लेकिन किसी एक बंदिश में, हाँ कोई भी एक बंदिश एक राग में होती है, पर पूरा राग उस एक बंदिश में नहीं हो सकता, जैसे अपन ने अभी देखा। अगर आप ठूस ठूस के भरो तो हो सकता है। हाँ ठूस ठूस के भरो तो ही हो सकता है। अभी छांड देखो और मैं खूबसूरत कर सकता हूँ, जैसे छांड दे छांड दे, पर ऐसा है ना कि दूसरे के घर में घुसकर उसका इंटीरियर बदलना ये सभ्यता का लक्षण नहीं है। जिसको जिसका हर कमरे का अपना और रहने वाले का एक अपने हिसाब से उसका होता है, तो दिस इज द स्पैन एंड द रेंज एंड द वैरायटी ऑफ नॉर्थ इंडियन क्लासिकल म्यूजिक। पर ख्याल में जो खाली भरी का तत्व है वो सबसे ज़्यादा महत्व है, और आप खुद उसको महसूस करें। नमस्कार।